काइंड है वो कहता है कि जो कलमा नहीं पढ़ता उसको मैं जहन्नम की आग में जलाऊंगा। इंसान नहीं कर सकता तो वो रहीम और करीम कैसे ये कर सकता है। गीता कहती कहीं आपको कन्फाइन नहीं कर कि आप सिर्फ कृष्ण जी की पूजा करो। আসসালামু আলাইকুম প্রিয় দর্শক শ্রোতা, প্রিয় বন্ধুরা। যেমনটা আপনারা জানেন যে বর্তমানে ভারতবর্ষে যতগুলো প্রাক্তন মুসলিম রয়েছে তাদের প্রধান কাজ হলো ইসলাম ধর্মের বিরুদ্ধে উল্টাপাল্টা কথা বলা, মুসলমানদের বিরুদ্ধে প্রোপাগান্ডা চালানো এবং ধর্মের নামে হিন্দু মুসলিমের মধ্যে বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি করা। আজকের ভিডিওতে আমি আপনাদের সাথে এমনই একজন প্রাক্তন মুসলিম ব্যক্তির ভিডিও শেয়ার করব যেটাতে সে মহান আল্লাহ তাআলার সম্পর্কে খুব ভুলভাল কিছু কথা বলছে। সে বলছে যে আল্লাহ পাক পবিত্র কোরআনে নিজেকে রহিম ও দয়ালু বলে আখ্যা দিয়েছেন। অপরদিকে তিনি আরও বলেন যে যারা আমার কালামের সাক্ষ্য দেবে না এবং আমাকে ঈশ্বর বলে বিশ্বাস করবে না তাদেরকে আমি জাহান্নামের আগুনে পোড়াবো। আর এ কথার পরিপ্রেক্ষিতে সে প্রাক্তন মুসলিম ব্যক্তির ধারণা, যদি আল্লাপাক সত্যি রহিম ও দয়ালু হয়ে থাকেন তাহলে তিনি তার সৃষ্টিকৃত মানুষকে শুধুমাত্র তাকে না মানার কারণে জাহান্নামের আগুনে কিভাবে পোড়াতে পারেন। আর যদি তিনি এমনটা করে থাকেন তাহলে আল্লাহ তাআলা সত্যি রহিম ও দয়ালু বৈশিষ্ট্যের যোগ্য কিনা। নাউজুবিল্লাহ। বন্ধুরা, আমি আপনাদের সাথে সে প্রাক্তন মুসলিম ব্যক্তির ভিডিও ক্লিপটি অবশ্যই শেয়ার করব। এছাড়া আমি আপনাদের সাথে ডক্টর জাকির নায়েকের একটি ভিডিও শেয়ার করব যা আল্লাহ তাআলা সম্পর্কে উল্টাপাল্টা ভুলভাল কথা বলা সে প্রাক্তন মুসলিম ব্যক্তিকে উচিত জবাব দেওয়ার জন্যই যথেষ্ট। বন্ধুরা, আপনারা প্রথমে সে প্রাক্তন মুসলিম ব্যক্তির ভিডিও ক্লিপটি দেখুন এবং তার বলা কথাগুলো নিজেই তার মুখে শুনুন। কে আল্লাহ নে সবকো পেদা কিয়া হে ওর আল্লাহ বহুত হি রহিম হে করিম হে বহুত হি কাইন্ড হে। তো ফির মে ইয়ে সোচতা থা কে ফির এক কাইন্ড হে ও কেতা হে কে জো কলমা নাহি পড়তা উসকো মে জাহান্নাম কি আগ মে জলাউঙ্গা। তো মে সোচতা থা কে ইয়ার মেরে বচ্চে হে আগার উসমে সে এক বচ্চা মেরি বাত নাহি মানতা তো কিয়া মে উসকো আগ মে জলা সকতা হু। তো জব মে এক ইনসান নাহি কর সকতা তো ও রহিম ও করিম কেসে ইয়ে কর সকতা হে। তো মুঝে গীতা মে ইসকা জবাব ইয়ে মিলা कि अल्लाह कहता है कुरान में कि भाई मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं जहन्नम की आग में जलाऊंगा। गीता में भगवान कृष्ण कहते हैं अर्जुन को कि मैंने तुम्हें सारा ज्ञान दे दिया, सारी बातें समझा दी, अब ये तुम पे है, तुम मानो तो मानो, नहीं मानो तो नहीं मानो। इसी तरह कुरान में है कि आप सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करोगे, बाकी अगर किसी की इबादत करोगे तो आप जहन्नम में जाओगे। गीता कहीं आपको कन्फाइन नहीं करती कि आप सिर्फ कृष्ण जी की पूजा करोगे या आप गणपति जी की। वो कारमा पे सारा जोर है कि अपने अमल अच्छे बनाओ, इंसान जानवर फल फूल पौधे हर चीज का ख्याल रखो। और यही आज का साइंटिस्ट कहता है कि क्लाइमेट के हवाले से और ये सब चीजें। गीता कहता है कि नरम साफ सुथरी फूड खाओ। कि ये जो हिंदू धर्म है ना, सनातन फिलोसॉफी, ये ऐसा नहीं है जैसे इब्राहिमिक रिलीजन में है कि एक आदमी आता है और कहता है कि मैं जी हूँ प्रॉफिट, मुझे अल्लाह ने भेजा है और मुझे ये किताब दी है और ये आसमान से उतरी है और ये रूल्स ऑफ लाइफ हैं, ये आपने हर हालत में फॉलो करने और तलवार के जोर पे। जबकि सनातन 50,000 साल के इवोल्यूशन से बना। বন্ধুরা, আপনারা সে প্রাক্তন মুসলিম ব্যক্তির ভিডিও ক্লিপটি দেখলেন, শুনলেন এবং বুঝলেন। এবার আমি আপনাদের সাথে ডক্টর জাকির নায়েকের একটি ভিডিও ক্লিপ শেয়ার করব যেটাতে তাকে একজন হিন্দু ব্যক্তি বলছে যে তিনি তার একটি বক্তব্যে বলেছিলেন যে ঈশ্বর বা আল্লাহ কেবলমাত্র একজন, আর যারা আল্লাহর দিকে ফিরে আসবে বা ইসলাম ধর্ম গ্রহণ করবে তিনি তাদের পূর্বের গুনাহ এবং অপকর্মগুলো ক্ষমা করে দেবেন। তবে ঈশ্বর যদি সত্যি একজন হয়ে থাকেন তাহলে তিনি ইসলাম এবং অন্যান্য ধর্মের মধ্যে বিধাভেদ করেন কেন? অর্থাৎ যারা তাকে ঈশ্বর বলে বিশ্বাস স্থাপন করবে তাদেরকে তিনি ক্ষমা করে দেবেন এবং যারা বিশ্বাস করবে না তাদের তিনি শাস্তি দেবেন। তাহলে এক্ষেত্রে আল্লাহ তাআলার ন্যায় বিচার কতটুকু যুক্তিসম্পন্ন? আর বন্ধুরা, সেই হিন্দু ব্যক্তির করা প্রশ্নের জবাবে ডক্টর জাকির নায়েক বিভিন্ন ধর্মগ্রন্থের আলোকে খুব সুন্দর ও যুক্তিসঙ্গতভাবে উত্তর দিয়েছেন। আপনারা ডক্টর জাকির নায়েকের ভিডিও ক্লিপটি দেখুন। ইসলাম কবুল করতা উসি হাজারো গুনা মাফ হয়ে যাতা হ্যায় মগর মেরে হিসাব সে সবকা মালিক এক হ্যায় আর এক মালিক হোতে হো কিসকো ইয়ে নজর সে দেখতা আর কিসকো ও নজর সে দেখতা হ্যায়। हिंदुओं को माफ नहीं करेगा और जो इस्लाम धर्म स्वीकार करता है उसको माफ कर देगा, ये कौन सा ऊपर वाले का कानून है जो मेरी समझ में नहीं आ रहा है। बहुत अच्छा सवाल, बहुत अच्छा सवाल। मालिक एक तो सारे इंसानों के लिए अदल भी एक होता है। बहुत अच्छा सवाल, बहुत अहम सवाल। भाई का सवाल है कि ये किधर के मुसलमानों को माफ करता है, हिंदुओं को नहीं माफ करता है।
मैंने आपसे कहा कि जो इंसान नाम का मुसलमान है उसका नाम मोहम्मद अब्दुल्ला जाकिर है तो वो काफी नहीं जन्नत में जाने के लिए। मुस्लिम का मतलब वो इंसान जो अमन हासिल करता है अपनी ख्वाहिश अपनी मर्जी से खुदा के अहकामात पे अमल करने के बाद। यानी जो इंसान अपने मालिक के अहकामात पे अमल करता है वो सच्चा इंसान है। वो नाम का क्या है उसका मैं कोई लेना देना नहीं। यहां मैं कह रहा हूं कि जो इंसान अल्लाह के अलावा किसी के साथ शिर्क कर रहा था आज शिर्क करना छोड़ दिया आज उसके गुनाह माफ होंगे। चाहे कोई भी हो आप भी अगर कहते कि मैं शिर्क करना छोड़ दूंगा अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत नहीं करूंगा जो हिंदू मजहब की किताब में लिखा है और मैं मानूंगा आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, चाहे आप ईसाई है चाहे आप हिंदू है चाहे आप यहूदी है, आज आप अगर अपने मालिक का कहना मानेंगे तो आपका मालिक आपको माफ करेगा। लेकिन अगर आप कहेंगे मेरा मालिक एक लेकिन मालिक का कहना नहीं मानेंगे तो मालिक कैसा माफ करेगा। मिसाल के तौर पे एक एग्जामिनेशन होता है, टीचर सारे तालिबे इल्म के लिए बराबर है, टीचर एक साल के लिए सारे तालिबे इल्म सारे स्टूडेंट्स को सिखाता है बराबर। लेकिन एग्जामिनेशन में जो टीचर पूरे साल भर सिखाता है जो तालिबे इल्म वो टीचर के सिखाए मुताबिक एग्जामिनेशन पेपर में लिखता है वो पास हो जाएगा। जो तालिबे इल्म टीचर जो सिखाता है उसके खिलाफ काम करता है तो टीचर क्या उसको पास करेगा। चाहे वो हिंदू मुस्लिम हो ईसाई हो जो टीचर सिखाता है उसके ऊपर वो तालिबे इल्म उसके मुताबिक इम्तिहान देता है वो पास होगा। आपका मालिक हमारा मालिक एक है, सारी किताबों में लिखा है, हिंदू मजहब की किताब में यहूद मजहब की किताब में ईसाई मजहब की किताब में इस्लाम मजहब की किताब में सिख मजहब की किताब में कि मालिक एक है, मालिक के अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए, खुदा के अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए। कल मैंने फरमाया था कि उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई बुत नहीं, कोई मूर्ति नहीं। फिर अगर आप मूर्ति देंगे तो आप मालिक का कहना नहीं मान रहे। तो अगर आप मालिक का कहना मानेंगे, आपका नाम कुछ भी हो, मोहन हो कुछ भी हो, शंकर हो या अब्दुल्ला हो, अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आप सचमुच उस मालिक के बंदे हैं। अगर आप मालिक का कहना मानेंगे तो आपके गुनाह माफ हो जाएंगे। तो ये अरबी में कह रहा हूं कि मुस्लिम तो लोग को ये लफ्ज से नफरत है। अगर नफरत है तो मैं मुस्लिम लफ्ज को निकालता हूं। मैं ये कहता हूं जो भी इंसान अपने मालिक का कहना मानता है उसे अरबी में कहते हैं मुस्लिम। लेकिन आपको मुस्लिम शब्द से नफरत है, मुस्लिम शब्द को निकाल दो। मैं ये कहूंगा जो खुदा के अहकामात पे अमल करता है, खुदा के कलमात पे अमल करता है, ये मानता है कि खुदा एक है, उसके अलावा किसी की पूजा नहीं करना चाहिए, वो इंसान के गुनाह वो मालिक माफ करेगा। आप अगर मानेंगे खुदा एक है, आप मानते खुदा के अलावा किसी और को पूजना नहीं चाहिए, मानते हाँ के नहीं मानते? आप मानते बुत परस्ती गलत है, आप मानते कि मूर्ति पूजा गलत है, आप मानते कि आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? नहीं मानते। बोलते जैसे शिव शंकर को पैगंबर बोलते हैं, जैसे साईं बाबा को ये सब जो पैगंबर हो गए, ये हर फरिश्ते ऐसे ऐसे आते गए। आपने मेरी 15 तारीख की तकरीर सुनी? मैंने नहीं सुना। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुख्तलिफ मजहबी किताबों में, आप कैसेट लीजिए, मेरी तकरीर है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुख्तलिफ मजहबी किताबों में। इसमें मैंने साबित किया हूं कि मजहबी किताब बदलने के बावजूद सब मजहबी किताब में लिखा है कि आखिरी पैगंबर आने वाले हैं, उस आखिरी पैगंबर का नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप हिंदू मजहब से ताल्लुक रखते? हिंदू मजहब की किताब में लिखा है भविष्य पुराना पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोका 5-8 में लिखा है भविष्यवाणी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आप पढ़ेंगे भविष्य पुराना पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोका 10-27 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। आप कुंडल सूक्ता पढ़िए, अथर्ववेद में लिखा है, किताब नंबर 20 हिम नंबर 127 श्लोका नंबर 1-14 में लिखा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। आप पढ़िए अथर्ववेद किताब नंबर 20 अध्याय नंबर 21 श्लोका नंबर 6-7 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है सामवेद में अहमद जैसा, सामवेद उत्तर चिक मंत्रा नंबर 1500 लिखा है, यजुर्वेद में अध्याय नंबर 31 श्लोका नंबर 18 में। आप पढ़ेंगे ऋग्वेद किताब नंबर 8 अध्याय नंबर 6 वर्ष नंबर 10 में,
आप अगर पढ़ेंगे अथर्ववेद किताब नंबर 8 अध्याय नंबर 5 श्लोका नंबर 16 में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अहमद लिखा है। अथर्ववेद किताब नंबर 20 हिम नंबर 126 वर्ष नंबर 14 में कई जगह लिखा है नारा शंसा मतलब वो आदमी जो प्रशंसा के लायक है। इसका अरबी में तर्जुमा होता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम से जिक्र है हिंदू मजहब की कई किताब में। ऋग्वेद किताब नंबर 1 हिम नंबर 13 वर्स नंबर 3 ऋग्वेद किताब नंबर 1 हिम नंबर 18 वर्स नंबर 9 ऋग्वेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 106 वर्स नंबर 4 ऋग्वेद बुक नंबर 1 हिम नंबर 142 वर्स नंबर 3 ऋग्वेद बुक नंबर 2 हिम नंबर 3 वर्स नंबर 2 ऋग्वेद बुक नंबर 5 हिम नंबर 5 वर्स नंबर 2 ऋग्वेद बुक नंबर 7 हिम नंबर 2 वर्स नंबर 2 ऋग्वेद बुक नंबर 10 हिम नंबर 64 वर्स नंबर 3 ऋग्वेद बुक नंबर 10 हिम नंबर 182 वर्स नंबर 2 यजुर्वेद चैप्टर नंबर 20 वर्स नंबर 55 यजुर्वेद चैप्टर नंबर 20 वर्स 37 यजुर्वेद चैप्टर नंबर 20 वर्स 57 यजुर्वेद चैप्टर 21 वर्स नंबर 31। मैं सिर्फ हवाले दे सकता हूँ आपकी किताबों में से सिर्फ घंटों तक जिसमें लिखा है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। आज जो इस्लाम कबूल कर रहे हैं उनको ये समझाओ कि इस्लाम धर्म क्या है, उनको वो समझ में, मेरे भी समझ में नहीं आ रहा था इस्लाम बोलते किसको है। आपने कहा कि जो लोग इस्लाम कबूल कर रहे उन्हें समझाओ इस्लाम धर्म क्या है, आप नहीं समझे। वो लोग समझे इसलिए तो इस्लाम कबूल किए, आप भी समझेंगे तो आप भी कबूल करेंगे। ये 10 रोजा कॉन्फ्रेंस जो था हमारा मकसद था बताने के लिए सारे इंसानों को इस्लाम क्या है। ये मीडिया जो इस्लाम को पेश कर रही है ये तोड़ मड़ोड़ के पेश कर रही है, हमारा मकसद ही था बताने के लिए सारे इंसानों को इस्लाम क्या है। अगर आप इस्लाम को नहीं अब तक जाने तो बेशक कबूल मत करो, जब भी पहचान लेंगे इस्लाम को तो इंशाअल्लाह आप भी शहादत देंगे। मेरी दुआ है अल्लाह सुबहाना व तआला से, उस मालिक से कि आपको हिदायत दे कि आप ये माने कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। मैं कहूँगा वॉलंटियर से कि आपको मेरी DVD दे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुख्तलिफ मजहबी किताबों में, उसमें सारे हवाले है और एक खुसूसन तकरीर है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हिंदू मजहबी किताब में, सिर्फ हिंदू मजहब में, आप उसको देखो और इंशाअल्लाह आप इस बात को तस्लीम करेंगे आज नहीं तो कल कि अल्लाह एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है। বন্ধুরা আপনারা ডক্টর জাকির নায়েকের ভিডিও ক্লিপটি দেখলেন শুনলেন এবং বুঝলেন। এই ভিডিওটি সম্পর্কে আপনাদের মতামত কি তা কমেন্ট বক্সে অবশ্যই জানাবেন। এই ভিডিওটিতে একটি লাইক দিয়ে সোশ্যাল মিডিয়ার সমস্ত জায়গায় শেয়ার করে সকলকে ও সকল মুসলিম উম্মাহকে দেখার সুযোগ করে দিন।